मेरी यूट्यूब फैमिली, स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। और आज हम बनाने जा रहे हैं पनीर, शाही पनीर की सब्ज़ी। तो ये बिल्कुल अलग तरीके से हम बना रहे हैं। यहाँ देख सकते हैं ये लहसुन है, यहाँ पे काजू और ये अदरक है। ये 2 बड़े बड़े प्याज हम कट करके रखे हैं और यहाँ पे ये ब्लैक पेपर और सूखी मिर्च है। और यहाँ पे 3 टमाटर, ये टमाटर छोटे साइज का है। तो चलिए बना के आपको दिखाती हूँ। पानी गर्म हो रहा है यहाँ पे। अब इसमें हम लहसुन ऐड करेंगे, उसके बाद फिर हम काजू देंगे, उसके बाद अदरक, सूखी मिर्च और ब्लैक पेपर और ये प्याज ऐड करेंगे। और अब हम टमाटर भी ऐड करेंगे। इसको भी हम काट लिए हैं अच्छे से धो के। अब इसको हम अच्छे से बॉयल होने तक 10 मिनट तक बॉयल होने देंगे। तो गाइस ये मसाला बॉयल हो चुका है। अब इसको हम गैस को कर देंगे ऑफ और ठंडा होने तक हम इसका वेट करेंगे। तब तक हम पनीर को फ्राई करके रख लेते हैं। तो देखिए इसको इस तरह फैला दिए हैं, जल्दी से ठंडा हो जाएगा। उसके बाद ये टमाटर के ऊपर का जो छिलका है इसको हम हटा लेंगे एक एक करके सारा। अभी बहुत गर्म है, थोड़ा ठंडा होने देते हैं। उसके बाद सारा छिलके को भी हटाना है। और देखिए इतना थोड़ा सा पानी बचा है इसमें, ये भी हम यूज करेंगे, इसको वेस्ट नहीं। गाइस ये अब ठंडा हो चुका है। अब इसको हम मिक्सर में पीस लेंगे। ये मिक्स हो गया है, देख सकते हैं। इसको हम अच्छे से पीस लिए हैं। कढ़ाई गर्म हो गया है। अब इसमें हम सरसों का तेल डालेंगे, चुटकी भर हींग, तेजपत्ता। और अब हम मसाला ऐड करेंगे धीरे धीरे। अब इसको हम चलाएंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको फिर से डाल। इधर मसाला भुन रहा है और इधर पैन गरम होने के लिए दे दिए हैं। इसमें हम पनीर को फ्राई कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा हम तेल डालेंगे और अब हम एक एक करके पनीर को इसमें ऐड करेंगे। ऑयल को पूरा हिला लेंगे तेल में। इसको हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस हल्का सा। अब इसमें हम ऐड करेंगे हल्दी पाउडर और ये कश्मीरी लाल मिर्च है, इससे बहुत ही प्यारा कलर आता है। और स्वाद के अनुसार नमक। और यहाँ पे ये धनिया और जीरा का पाउडर है, ये फ्रेश है, इसको हम फ्रेश कुक के ऐड कर रहे हैं। तो हमें धीमी आंच में इसको चलाते रहना है मसाले को। पनीर फ्राई हो चुका है। अब इसको हम ऐड करेंगे मसाले के साथ। उसके बाद चलाएंगे। थोड़ा सा हम इसमें दही ऐड कर रहे हैं। इसको हम अच्छे से मिलाएंगे। गाइस देख सकते हैं अब धीरे धीरे भून रहा है मसाला। और अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा कस्तूरी मेथी, इससे बहुत ही टेस्टी बनता है। तो कस्तूरी मेथी ज़रूर ऐड करिएगा, नहीं हो तो फिर फ्रेश मेथी अगर हो तो वो भी ऐड कर सकते हैं। ये पनीर की सब्ज़ी बनकर रेडी हो गया है। तो मेरी ये रेसिपी कैसी लगती है हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा आप, और वीडियो को फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। तो ये बनाना बहुत ही आसान है। और देखिए बाहर का मसाला भी ऐड नहीं किए हैं, सारा घर का ही है। थैंक यू, मिलते हैं नए वीडियो के साथ। तब तक अपना ढेर सारा ख्याल।